दोस्तों मैं हूं फरहाद और आप देख रहे हैं मेरा चैनल फरहाद मोबाइल सॉफ्टवेयर। दोस्तों ये वीडियो सिर्फ मेरे सब्सक्राइबर्स के लिए है जो मोबाइल फील्ड के अंदर जो काम करते हैं, उन्हीं के लिए सिर्फ ये वीडियो है। ओप्पो F5 का मैं IMEI को रिपेयर करना बताऊंगा। ये बता दूं आपको कि इंडिया में IMEI चेंज करना इलीगल है और चेंज भी नहीं करना चाहिए। ये सिर्फ मेरे सब्सक्राइबर के लिए है जो मोबाइल सॉफ्टवेयर करते हुए में, मोबाइल रिपेयरिंग करते हुए, फ्लैश करते में उनका IMEI नंबर करप्ट हो जाता है, तो सिर्फ उन्हीं के लिए है कि उसको IMEI को आप दोबारा बिल्ड कैसे कर सकते हैं। तो ठीक से आप वीडियो को ध्यान से देखिए। मेरे पास ओप्पो F5 है यूथ, इसका CPH 1725। उसको सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसका IMEI को ठीक करने के लिए स्टार है 06H पे आप पहले चेक कर लीजिए। इसका IMEI नंबर इस वक्त ये है जो फ्लैश करते टाइम पर ये इसमें IMEI नंबर इसका गलत हो गया है। ठीक है, ये IMEI नंबर है। तो अभी इसके अंदर मैं दूसरा IMEI नंबर इसके अंदर एंटर करूँगा जो मोबाइल के अंदर, जो मोबाइल के ऊपर लिखा हुआ है वो इसके अंदर मैं IMEI नंबर इसमें एंटर करूँगा। देखिए पहले इस पर ये लिखा हुआ है IMEI नंबर, इसमें अभी ये है 911 से। और अभी इसके अंदर मैं दूसरा IMEI नंबर इसके अंदर एंटर करूँगा। सबसे पहले हमें कोड डालना है स्टार हैश 800#। उसके बाद ऐसा पॉपअप ओपन हो जाएगा और पॉपअप को ओपन होने के बाद हमें क्या करना है, इस ऐसा वाला मेन्यू वहाँ पर ओपन आएगा तो हमें यहाँ पर जाना है थर्ड वाले ऑप्शन पे। अच्छा ठीक है, हमें लगाना है, यहाँ पे डायल करना है, मैं स्टार हैश 800#। उसके बाद ये थोड़ा गलत हो गया, दोबारा से करना पड़ेगा मुझे। स्टार हैश 800#, मैंने ये टाइप किया तो देखिए ऐसा वाला इंटरफेस आ जाएगा। उसके बाद हमें ये सेकंड वाले पे आ जाना है ATCL पर। उसके बाद हमें सबसे फर्स्ट वाला जो है इनेबल ATCL, उस पर हमें क्लिक करना है। तो नीचे एक ऑप्शन पॉपअप आएगा हमारे पास, उस पर हमें देखिए मैंने किया इस पर, तो ये नीचे आ गया, ये सक्सीड आ गया। ठीक है, सबसे फर्स्ट वाले पर करना था मुझे ये, तो फर्स्ट वाले पर ही किया है मैंने। एक बार वो कर देता हूँ, आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए इनेबल LCD सक्सीड हो गया। अभी हम थोड़ा बैक आना है और बैक आने के बाद अदर में आने के बाद एक ऑप्शन मिलेगा आपको USB ACM का। तो USB ACM करने के बाद यहाँ पे हमें लिखा हुआ है क्लोज पोर्ट पे क्लिक करना है एक बारी। उसके बाद ये फर्स्ट वाले पे करना है क्लिक। तो देखिए पोर्ट ओपन हो जाएगा सक्सेस। खराब है तुम्हारा। एक बार मैं और आपको चेक बता देता हूँ, चेक करके। ठीक है, ये हो गया। उसके बाद मोबाइल को हमें रखना है और इसमें आपको ध्यान देने वाली बात ये है कि इसमें आपको USB ड्राइवर सब जो है प्रॉपर्ली इंस्टॉल होना चाहिए। और ये मोबाइल मैंने अपना कनेक्ट किया है कंप्यूटर के अंदर। डिवाइस मैनेजर आपको मैं ओपन करके दिखा देता हूँ। हाँ, तो डिवाइस मैनेजर में आप देखेंगे ये देखिए ड्राइवर यहाँ पे आपका इंस्टॉल होना चाहिए। इसका भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में नीचे दे दिया है, वहाँ से आप इसको डाउनलोड करने के बाद मोबाइल अपने कंप्यूटर में इंस्टॉल कर लेना। और उसके बाद अपना मैं जो मिरेकल वाला सेटअप है उसको ओपन करूँगा। आप मिरेकल के ये क्रैक से भी कर सकते हैं, कितना ही पुराना आपका वर्जन हो, 2.27 तक भी अगर आपके पास मिरेकल बॉक्स का क्रैक है तो आप उससे भी इसको कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। ओप्पो F5 है ये, तो भी ये मिरेकल मेरा ओपन हो रहा है। थोड़ा सा टाइम लगेगा, थोड़ा नेट स्लो है। अभी ओपन कर रहा हूँ मैं मिरेकल अपना, दोबारा करता हूँ, थोड़ा नेट स्लो है इसलिए। थोड़ा ओपन होने में टाइम ले रहा है मिरेकल। उसके बाद आगे का प्रोसेसर मैं आपको, आगे का प्रोसेस मैं समझाता हूँ आपको। एक बार ये मिरेकल ओपन हो जाए। दोस्तों बहुत ही यूज़फुल फीचर, ये यूज़फुल ट्रिक है IMEI की ओप्पो F5 में। और सबसे अच्छी बात यह है कि आप इससे F7 और जितने भी MTK के न्यू वाले फ़ोन हैं ओप्पो के जो ऑनलाइन अनलॉक हो रहे हैं उसको आप इस तरह से बहुत ही आसानी से फ्री में कर सकते हैं। दोबारा से मैं ओपन कर देता हूँ एक बार मिरेकल। हो जा भाई ओपन मिरेकल, क्यों परेशान कर रहा है। देखिए ओपन हो गया है मिरेकल हमारा। अभी थोड़ा सा मैं इसको साइड में कर देता हूँ ताकि आपको आसानी से समझ में आ जाए। उसका हमें MTK में आना है, MTK में है ऑलरेडी। और उसके बाद हमें यहाँ पर इसको भी थोड़ा साइड में कर लेता हूँ। अच्छा तो दोस्तों जैसे कि मेरा मिरेकल ओपन हो चुका है। अभी हमें सीधा देखिए यहाँ पे आपको देख रहे होगे कि आप यहाँ पे IMEI का ऑप्शन नहीं आ रहा है, तो हमें इसमें कंट्रोल और M दबा के ये देखिए आ गया ऑप्शन IMEI का।
पहले नहीं आ रहा था, तो कंट्रोल और एम प्रेस एक साथ करना है। उसके बाद हमें IMEI का ऑप्शन आ जाएगा। उसके बाद हमें आ जाना है ये IMEI ऑन, एक ऑफ है ऊपर वाला नीचे, और नीचे है IMEI ऑन, तो हमें नीचे वाले पर आ जाना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे डालना है हमें अपना IMEI नंबर, जो हमें इस मोबाइल के अंदर IMEI नंबर एंटर करना है, यानी जो हमें IMEI नंबर चाहिए वो हमें IMEI नंबर इसके अंदर डालना है। ये देखिए मुझे IMEI नंबर मैं आपको दिखा देता हूँ, मैंने सेव करके रखा हुआ है नोट, ये देखिए आ गया है। ये मैंने यहाँ से कॉपी किया इसको और यहाँ पर डाल दिया फर्स्ट वाले में। ऐसे सेकंड वाला मैंने कॉपी किया और यहाँ मैंने पेस्ट कर दिया। उसके बाद सिंपली कुछ नहीं करना है, सिर्फ स्टार्ट पर क्लिक देना है। ये वाला IMEI नंबर आप नोट देख लीजिए, ये नंबर मोबाइल में हमारा हो जाएगा कंप्लीट प्रोसेस, तो ये नंबर मोबाइल में हमें शो करेगा, ठीक है। एक बार मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ इसका IMEI नंबर क्या है, जो करंट वाला पुराना वाला, लेकिन लास्ट में 4712 है, जो ठीक से अगर देख रहे हैं आपको, लेकिन अब लास्ट में जो है मेरा ये देखिए 712 लास्ट वाला है। तो अभी इसको मैं बदल के ये वाला IMEI नंबर इसके अंदर एंटर करना है। तो अभी सिंपली मैं स्टार्ट पर क्लिक दूंगा, मोबाइल मेरा कनेक्ट है। और देखेंगे यहाँ से प्रोसेसिंग चालू हो गई है, रिपेयर IMEI, देखिए IMEI रिपेयर हो चुका है। ये फर्स्ट वाला, सेकंड वाला हो रहा है, सेकंड वाला भी हो गया है और ये थर्ड वाला हो रहा है, लेकिन थर्ड वाला हमें चाहिए नहीं, तो ये रेड निशान दिखा देगा, ठीक है। अभी यहाँ से हमारा पूरा कम्प्लीटली हो गया। तो अभी मोबाइल का हमें IMEI नंबर चेक नहीं करना है, ना ही हमें कुछ छेड़छाड़ करनी है मोबाइल में। हमें सिर्फ मोबाइल को स्विच ऑफ करना है और ऑन करना है, यानी मोबाइल को हमें सिर्फ रिबूट करना है, रीस्टार्ट करना है एक बार ही। तो मैं एक बार रीस्टार्ट कर देता हूँ मोबाइल अपना। डाटा केबल मैंने निकाल दिया मोबाइल का और अभी मैं रीस्टार्ट करूँगा, तो आप देखेंगे कि हमारा काम कंप्लीट हो गया है। और मोबाइल हमारा रिबूट हुआ। दोस्तों मैं इसी तरह की वीडियो चैनल पे अपने लाता हूँ, एक वीडियो डेली अपलोड करता हूँ मैं। तो अगर अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन नहीं प्रेस किया आपने, तो बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दीजिए। और बेल आइकन प्रेस करने के बाद चेक कर लेना कि आपने नोटिफिकेशन बेल पूरा ऑल भी किया हुआ है कि नहीं किया हुआ है, क्योंकि मैं जब अपलोड वीडियो करूँगा तो आपके पास अगर नोटिफिकेशन नहीं पहुँचेगा तो इसका मतलब आप वीडियो मिस कर देंगे और नई वीडियो से आप मिस कर देखना रह जाएगा आपका। तो आप नोटिफिकेशन ज़रूर चेक कर लीजिए कि आपने नोटिफिकेशन ठीक से उसका प्रेस किया हुआ है या नहीं किया हुआ है, क्योंकि मैं चैनल में इस तरह की वीडियो अपने लाता हूँ। अभी इसका मैं IMEI नंबर चेक करूँगा अपने मोबाइल का। *#06# से चेक करेंगे तो देखेंगे हमारा यहाँ पे आपको भी दिखा देता हूँ, थोड़ा कैमरा मेरे पास लाना पड़ेगा, देखिए 72331। तो दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो बताएं कमेंट करके, बहुत मैं ऐसी वीडियो बनाया है बहुत ढूंढ के, और ये इसका IMEI का वीडियो बनाया है मैंने। अगर पसंद आया हो तो सब्सक्राइब कर दीजिए, और इसी तरह की वीडियो देखने के लिए मैं मिलता हूँ आपसे किसी अगले वीडियो में एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें।